इंडिया में जैसे ही नई सड़कें और रोड बनती हैं तो ठेकेदार बी लाइक ओ भाई, पाइपलाइन डालना तो भूल गए और वो बनी बनाई सड़क को खोद के चले जाते हैं। लेकिन ये मशीन उसी काम को बिना सड़क की रेड मारे कर देती है। इसमें स्टार्टिंग पॉइंट और एंड का पॉइंट जहाँ तक लाइन बिछानी है उसे मार्क कर लिया जाता है। उसके बाद ये जमीन में 10 फीट नीचे इस एंगल में ड्रिल करता है और फिर ड्रिलिंग हॉरिजॉन्टल हो जाती है और फिर एंड में इसी एंगल के साथ ड्रिल रॉड को बाहर निकाला जाता है और एक होल तैयार हो जाता है। और फिर एक गोल मेटल टूल को लगाकर पूरी रॉड को जब वापस निकाला जाएगा तो ये टूल इस होल को और बड़ा कर देगा और एंड में जिस केबल को बिछाना है उसे अटैच कर दिया जाएगा और केबल बिछ जाएगी। और किम जोंग को जमीन पर बिछाने के लिए कमेंट करो।